हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की ब्लेंडर है पैनासोनिक की AC210S। स्टील में बेहतरीन जग है, इसके ग्राइंडर का जग भी स्टील का है और ब्लेंडर का जग भी स्टील का है। अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे आपके सामने, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम नए सारिफिन से गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस काफ़ी सारे कस्टमर्स कहते थे मुझे जो है स्टील में जग चाहिए, स्टील में जग चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक का और गिलास का जो जग है वो जल्दी से टूट जाता है, धोते वक्त टूट जाता है, बच्चा कोई पकड़ ले तो वो गिरा देता है तो वो टूट जाता है। तो इसलिए स्टील का जग जो है हमें चाहिए। तो आपके लिए वही स्टील का जग लेके आए हैं पैनासोनिक कंपनी के अंदर। इसके वॉट्स पावर ज़्यादा नहीं है, लेकिन मोटर पावर बड़ी ही कमाल की है इसकी। आपको पता है पैनासोनिक वाहिद ब्रांड है जो कि कम वॉट्स यूज़ करता है और बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। तो आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं, आपने बस वीडियो के साथ जुड़े रहना है।